अरे भाई साहब, इस भाई साहब के पास तो हथियार है, इसे जाने देता हूँ। जाइए भाई साहब। और इस बेकार गाड़ी में तो कुछ भी नहीं, इसे भगा देता हूँ। भागो यहाँ से। अब देखना मैं अंदर कैसे जाता हूँ। आप सब लाइक सब्सक्राइब नहीं करते तो फाइनली लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। अरे यहाँ पुलिस की गाड़ी कैसे आ गई? जाइए जाइए।